वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। आज उस जगह पे मौजूद हूँ मैं जिस जगह पे शदीद फ्लड आ गया था और ये नुकसान आप पीछे देख सकते हैं और बड़ी तबाहकारियाँ कर चुका है। कल पीर बाबा उधर पहाड़ों में बहुत ज़्यादा घरों को नुकसान पहुँचाया गया है। तो आज पानी का बहाव बहुत कम है। परसों का वीडियो भी मैं आपसे इस व्लॉग में शेयर करूँगा, तो वो पानी भी आप देख ले, बहुत ज़्यादा थी। और ये जिस जगह पे मैं खड़ा हूँ ये बिल्कुल पानी में डूबा हुआ था। ये पानी ये हाँ, तो ये गाइस भी आ चुके हैं और ये आप मिट्टी भी देख सकते हैं, बड़ी तबाही कर चुका है। और ये है वो दरख्तें भी आप देख सकते हैं, ये बहुत बड़ी नुकसान। अल्लाह खैर करे मज़ीद। शदीद सैलाब आ गया है क्योंकि काफ़ी बारिशें हुई हैं इन पहाड़ों पर। वो पहाड़ है जो आप देख सकते हैं, पहाड़ शदीद बारिश के बाद सैलाब आ चुका है। और ये देख लीजिए, बहुत तेज़ तरीन सैलाब, लोग भी जमा हो चुके हैं, काफ़ी लोग आ चुके हैं और इधर जाते हैं। ये अब बिल्कुल कम हो चुका है क्योंकि वीडियो में आपने देखा होगा कि कल वो जो जगह है वहाँ से बह रहा था और अब शदीद बहुत कम है, कल बहुत ज़्यादा था। ये स्टील ब्रिज पे हम खड़े हैं अभी और नज़ारे से लुत्फ़अंदोज़ होते हुए। शाम भी होने वाला है। ये है स्टील ब्रिज और नीचे आप दरिया देख सकते हैं। ये है रेत का साहिल बनाया है। तो ये थी जनाब आज हमारा फ्लड के हवाले से कुछ थोड़ा सा मालूमात और नज़ारे। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए खुदा हाफ़िज़, शुक्रिया, वस्सलाम।